आज ये कहानी एक छोटे समंदरी परिंदे बगले के बच्चे के बारे में है जो अपने घोंसले में बैठा डरता रहता है और उड़ना नहीं सीखता। इसके भाई और बहनें पहले ही उड़ना सीख कर चली जाती हैं, लेकिन ये बच्चा खौफ की वजह से पीछे रह जाता है। इसके वालिदैन उसे बार बार आवाज देते हैं और हौसला देते हैं, लेकिन वो डरता रहता है। आखिरकार जब उसे भूख लगती है और माँ उसे खाना देने से इनकार करती है, तो वो मजबूर हो जाता है। वो नीचे समंदर की तरफ छलांग लगाता है। शुरू में उसे लगता है कि वो गिरकर मर जाएगा, लेकिन अचानक उसे एहसास होता है कि इसके पर खल गए हैं और वो हवा में उड़ रहा है। फिर वो खुशी से समंदर के ऊपर उड़ने लगता है और इसकी पहली परवाज कामयाब हो जाती है। The young seagull was alone on his ledge. नौजवान समंदरी बगला अपने चट्टान के किनारे पर अकेला बैठा था। His two brothers and his sister had already flown away the day before. उसके दो भाई और एक बहन एक दिन पहले ही उड़कर जा चुके थे। He had been afraid to fly with them. वो इनके साथ उड़ने से डरता था। Somehow, when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wings, he became afraid. जब वो चट्टान के किनारे की तरफ दौड़कर गया और अपने पुर हिलाने की कोशिश की, तो वो डर गया। The great expanse of sea stretched down beneath, and it was such a long way down, miles down. नीचे समंदर का बहुत बड़ा फैला हुआ हिस्सा था और नीचे बहुत गहरी दूरी थी। He felt certain that his wings would never support him, so he bent his head and ran away back to the little hole under the ledge where he slept at night. उसे यकीन था कि उसके पुर उसे सहारा नहीं दे सकेंगे, इसलिए वो सर झुकाकर वापस अपने छोटे सुराख में चला गया जहां वो रात को सोता था। Even when each of his brothers and his little sister, whose wings were far shorter than his own, ran to the brink, flapped their wings, and flew away, he failed to muster up courage to take that plunge, which appeared to him so desperate. जब उसके छोटे भाई और बहन, जिनके पर उससे छोटे थे, भी उड़ गए, तब भी वो हिम्मत ना कर सका कि छलांग लगाए। His father and mother had come around calling to him shrilly, upbraiding him, threatening to let him starve on his ledge unless he flew away. उसके वालिदैन चीखते हुए उसे आवाज देते रहे, उसे डांटते रहे और धमकी देते रहे कि अगर वो ना उड़ा तो उसे भूखा छोड़ देंगे। But for the life of him he could not move. लेकिन वो किसी सूरत हरकत ना कर सका। That was 24 hours ago. ये सब 24 घंटे पहले हुआ था। Since then nobody had come near him. उसके बाद कोई उसके पास नहीं आया था। The day before, all day long, he had watched his parents flying about with his brothers and sister, perfecting them in the art of flight, teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. एक दिन पहले उसने अपने वालिदैन को अपने बहन भाइयों को उड़ना सिखाते देखा। वो उन्हें लहरों के ऊपर उड़ना और मछली पकड़ना सिखा रहे थे। He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it, standing on a rock, while his parents circled around raising a proud cackle. उसने अपने बड़े भाई को पहली मछली पकड़कर खाते देखा, जबकि वालिदैन खुशी से चक्कर लगा रहे थे। And all morning the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff, taunting him for his cowardice. और सारा दिन खानदान उसे दूर चट्टान पर चक्कर लगाकर उसकी बुज़दिली का मजाक उड़ाता रहा। Difficult words and meanings, मुश्किल अल्फाज और मानी। Ledge equals चट्टान का किनारा, brink equals किनारे का आखिरी। Ledge चट्टान का किनारा, brink किनारे का आखिरी हिस्सा, flap wings पर हिलाना, expanse वसी फैलाव, support सहारा देना, muster up courage हिम्मत जमा करना, plunge छलांग लगाना नीचे गिरना, desperate खतरनाक बेबसी वाला, shrilly तेज और ऊंची आवाज में, upbraiding डांटना मलामत करना, threatening धमकी देना, starve भूखा मर जाना, perfecting बेहतर बनाना सिखाना, skim the waves पानी की सतह के ऊपर उड़ना, dive गौता लगाना, devour जल्दी खा जाना, herring एक किस्म की मछली, cackle खुशी से चीखना आवाजें निकालना, taunting ताने देना मजाक उड़ाना, cowardice बुज़दिली. Sun was now ascending the sky, blazing warmly on his ledge that faced the south. सूरज आसमान में ऊपर चढ़ रहा था और उसके चट्टान के किनारे पर तेज गरम रोशनी पड़ रही थी जो जनूब की तरफ था। He felt the heat because he had not eaten since the previous nightfall. उसे गर्मी महसूस हो रही थी क्योंकि उसने पिछली रात से कुछ नहीं खाया था। Then he had found a dried piece of mackerel's tail at the far end of his ledge. फिर उसे चट्टान के आखिरी किनारे पर खुश्क मछली की दम का एक टुकड़ा मिला था। Now there was not a single scrap of food left.
अब वहां खाने का एक भी टुकड़ा बाकी नहीं था. He had searched every inch, rooting among the rough, dirt-caked straw nest where he and his brothers and sister had been hatched. उसने हर जगह तलाश की. इस खुरदरे और मिट्टी से भरे घास के घोंसले में भी खोज लगाई, जहां वो और उसके बहन भाई पैदा हुए थे. He even gnawed at the dried pieces of spotted eggshell. उसने खुश्क और दागदार अंडे के छिलके भी चबाए. It was like eating part of himself. ये ऐसा था जैसे वो खुद को ही खा रहा हो. He had then trotted back and forth from one end of the ledge to the other, his gray body the color of the cliff, his long gray legs stepping daintily, trying to find some means of reaching his parents without having to fly. वो चट्टान के एक सिरे से दूसरे सिरे तक बेचैनी से चलता रहा. उसका सरमई जिस्म चट्टान के रंग जैसा था और वो अपने वालिदैन तक पहुंचने का कोई तरीका ढूंढ रहा था, बगैर उड़ने के. But on each side of him the ledge ended in a sheer fall of precipice, with the sea beneath. लेकिन दोनों तरफ चट्टान अचानक नीचे गहरे समुंदर की तरफ खत्म हो जाती थी. And between him and his parents there was a deep, wide chasm. और उसके वालिदैन के दरमियान एक गहरा और चौड़ा खला था. And above him he could see nothing. और ऊपर उसे कुछ नजर नहीं आ रहा था. The precipice was sheer, and the top of it was perhaps farther away than the sea beneath him. चट्टान बिल्कुल सीधी थी और उसका ऊपर वाला हिस्सा शायद समुंदर से भी ज्यादा दूर था. He stepped slowly out to the brink of the ledge and, standing on one leg with the other leg hidden under his wing, he closed one eye, then the other, and pretended to be falling asleep. वो आहिस्ता आहिस्ता किनारे तक गया, एक टांग पर खड़ा हो गया और दूसरी टांग पर अपने पुर के नीचे छुपा ली, आंखें बंद कीं और सोने का बहाना करने लगा. Still they took no notice of him. फिर भी किसी ने उस पर तवज्जो ना दी. He saw his 2 brothers and his sister lying on the plateau dozing, with their heads sunk into their necks. उसने अपने भाई और बहन को चट्टान के मैदान में आराम करते देखा, जिनके सर गर्दन में झुके हुए थे. His father was preening the feathers on his white back. उसका वालिद अपने सफ़ेद जिस्म के पुर साफ कर रहा था. Only his mother was looking at him. सिर्फ उसकी माँ उसे देख रही थी. She was standing on a little high hump on the plateau, her white breast thrust forward. वो चट्टान के एक छोटे ऊंचे हिस्से पर खड़ी थी. उसका सफेद सीना आगे निकला हुआ था. Now and again she tore at a piece of fish that lay at her feet, and then scraped each side of her beak on the rock. वो कभी कभार अपने पाँव के पास रखी मछली को नोचती और फिर अपनी चोंच को चट्टान से रगड़ती थी. The sight of the food maddened him. खाने को देखकर वो बेहद बेचैन हो गया. How he loved to tear food that way, scraping his beak now and again to wet it. उसे याद आया कि वो भी ऐसे ही खाना चीरना पसंद करता था और अपनी चोंच को तेज करता था. He uttered a low cackle. उसने हल्की सी आवाज निकाली. His mother cackled too and looked over at him. उसकी माँ ने भी आवाज दी और उसकी तरफ देखा. Difficult words and meanings. मुश्किल अल्फाज और मानी. Ascending. ऊपर चढ़ना. Blazing. तेज रोशनी या गर्मी फैलाना. Ledge. चट्टान का किनारा. Mackerel. एक किस्म की मछली. Scrap. टुकड़ा. बचा हुआ हिस्सा. Gnawed. चबाना, नोचना. Eggshell. अंडे का छिलका. Trotted. तेजी से छोटे कदमों से चलना. Daintily. नाजुक अंदाज में. Precipice. खड़ी चट्टान, गहरी खाई, chasm. गहरा खला, दरार. Dozing. ऊँघना. Preening. पर साफ करना. Hump. उभरा हुआ हिस्सा. Beak. परिंदे की चोंच. Maddened. बेचैन, पागल कर देना. Cackle. परिंदे की आवाज. Wet. तेज करना, चूंच, भूख वगैरह. गा गा, he cried, begging her to bring him over some food. गा गा गा, वो चीखा, अपनी माँ से खाना लाने की इल्तिजा करते हुए. गा ओला, she screamed back derisively. गा ओल आ, उसकी माँ ने तंजिया अंदाज में जवाब दिया. But he kept calling plaintively, and after a minute or so he uttered a joyful scream. लेकिन वो दर्द भरी आवाज में पुकारता रहा और कुछ देर बाद उसने खुशी से चीख मारी. His mother had picked up a piece of the fish and was flying across to him with it. उसकी माँ ने मछली का एक टुकड़ा उठाया और उसकी तरफ उड़ती आ रही थी. He leaned out eagerly, tapping the rock with his feet, trying to get nearer to her as she flew across. वो बेचैनी से झुक गया, चट्टान पर अपने पाँव मारता रहा और माँ के करीब जाने की कोशिश करता रहा. But when she was just opposite to him, abreast of the ledge, she halted, her legs hanging limp, her wings motionless, the piece of fish in her beak almost within reach of his beak. लेकिन जब वो उसके बिल्कुल सामने आई, तो वो रुक गई. उसकी टांगें लटक गई, पर साकित हो गए
और मछली उसकी चोंच में तकरीबन करीब थी. He waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer, and then, maddened by hunger, he dived at the fish. वो हैरत से रुका रहा कि माँ करीब क्यों नहीं आ रही. फिर भूख से बेकाबू होकर वो मछली की तरफ झपटा. With a loud scream, he fell outwards and downwards into space. एक जोरदार चीख के साथ वो नीचे खला में गिरने लगा. His mother had swooped upwards. उसकी माँ ऊपर की तरफ तेजी से उड़ गई. As he passed beneath her, he heard the swish of her wings. जब वो इसके नीचे से गुजरा तो उसे उसके परों की आवाज़ सुनाई दी. Then a monstrous terror seized him and his heart stood still. फिर उसे शदीद खौफ ने घेर लिया और उसका दिल रुक सा गया. He could hear nothing, but it only lasted a moment. उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था, लेकिन ये सिर्फ एक लम्हे के लिए था. The next moment he felt his wings spread outwards. अगले ही लम्हे उसे महसूस हुआ कि उसके पुर खुल गए हैं. The wind rushed against his breast feathers, then under his stomach and against his wings. हवा इसके सीने, पेट और फरों से टकरा रही थी. He could feel the tips of his wings cutting through the air. वो महसूस कर रहा था कि उसके फरों के सिरे हवा को चीर रहे हैं. He was not falling headlong now. अब वो सीधा नीचे नहीं गिर रहा था. He was soaring gradually downwards and outwards. वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे और बाहर की तरफ उड़ रहा था. He was no longer afraid. अब वो डरा हुआ नहीं था. He just felt a bit dizzy. उसे सिर्फ थोड़ी सी चक्कर आ रही थी. Then he flapped his wings once and he soared upwards. फिर उसने एक बार फुर हिलाए और ऊपर की तरफ उड़ गया. He uttered a joyous scream and flapped them again. उसने खुशी से चीख मारी और दोबारा फुर हिलाए. He soared higher. वो और ऊंचा उड़ने लगा. He raised his breast and banked against the wind. उसने सीना ऊपर किया और हवा के खिलाफ रुख बदला. गा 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 ऊल आह, गा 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 ऊल आह. Mother swooped past him, her wings making a loud noise. इसकी माँ इसके पास से तेजी से गुजरी. उसके परों से जोरदार आवाज आ रही थी. He answered her with another scream. उसने भी खुशी से चीख कर जवाब दिया. Then his father flew over him screaming. फिर उसका वालिद उसके ऊपर से चीखता हुआ उड़ा. Then he saw his two brothers and his sister flying around him, curvetting and banking and soaring and diving. फिर उसने अपने भाई और बहन को अपने इर्द गिर्द उड़ते देखा. वो घूम रहे थे, रुख बदल रहे थे, ऊपर जा रहे थे और नीचे आ रहे थे. Difficult words and meanings. मुश्किल अल्फाज और मायनी. Begging, अल्तजा करना. Derisively, तंजिया अंदाज में. Plaintively, दर्द भरी आवाज में. Uttered, आवाज निकालना. Swooped, तेजी से झपटना. Abreast, बराबर सामने. Motionless, बेहरकत. Maddened, शदीद भूख या जुनून में मुब्तला. Dived, झपटना, नीचे जाना. Monstrous terror, शदीद खौफ. Seized, पकड़ लेना, घेर लेना. Soaring, बुलंदी की तरफ उड़ना. Dizzy, चक्कर आना. Flapped, पर हिलाना. Banked, flight, रुख बदलना. Curvetting, खुशी से घूमना, परिंदों का अंदाज. Then he completely forgot that he had not always been able to fly, and commenced himself to dive and soar and curvet, shrieking shrilly. फिर वो बिल्कुल भूल गया कि वो पहले उड़ नहीं सकता था और खुद ही गौता लगाने, ऊंचा उड़ने और खुशी से घूमने लगा, जोर जोर से चीखते हुए. He was near the sea now, flying straight over it, facing straight out over the ocean. अब वो समुंदर के करीब था और सीधा उसके ऊपर उड़ रहा था, समुंदर की तरफ मुंह किए हुए. He saw a vast green sea beneath him, with little ridges moving over it, and he turned his beak sideways and crowed amusedly. उसने नीचे एक बहुत बड़ा सब्ज समंदर देखा, जिस पर छोटी छोटी लहरें चल रही थीं, और उसने अपनी चोंच को एक तरफ किया और खुशी से आवाज निकाली. And around him his family was screaming, praising him, and their beaks were offering him scraps of dogfish. और उसके इर्द गिर्द उसका खानदान चीख रहा था, उसकी तारीफ कर रहा था और अपनी चोंचों में मछली के टुकड़े उसे पेश कर रहा था. He has made his first flight. उसने अपनी पहली परवाज कर ली है. Difficult words and meanings. मुश्किल अल्फाज और मायनी. Forgot, भूल जाना. Commenced, शुरू करना. Soar, बुलंद उड़ना. Dive, नीचे झपटना. Curvet, खुशी से घूमना, परिंदे का फिजाई करतब. Shrieking shrilly, तेज और ऊंची आवाज में चीखना. Vast, बहुत बड़ा. Ridges, लहरें, उभार. Beak, चोंच. Crowed, खुशी से आवाज निकालना. Amusedly, खुशी या मजे से. Scraps, टुकड़े, बचा हुआ खाना. Dogfish, एक किस्म की छोटी शार्क मछली.